हाय एवरीवन, वेलकम टू एक्सएम एडिटिंग जोन। मैं आज आप लोगों को कुछ ऐसी फ़ोटो एडिटिंग करने के बारे में बताऊंगा। तो अगर आप लोगों को इस तरह की फ़ोटो एडिट करनी है तो मेरे इस वीडियो को लगातार देखते रहें और बिना स्किप किए। अदरवाइज़ आप लोगों को यह वीडियो समझ में नहीं आएगी कि हम किस प्रकार फ़ोटो बनाते हैं, किस तरह नहीं। तो अगर आप लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। तो दोस्तों, बिना टाइम गंवाए ही हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए चलते हैं, हम लोग इस फ़ोटो को एडिट करते हैं।
तो दोस्तों, फ़ोटो जो हमारी थी वो कुछ ऐसी बन गई है। हम इसकी केवल शार्पनिंग बढ़ाएंगे। तो हम इसकी केवल शार्पनिंग बढ़ाएंगे तो यहाँ इस टूल पर चलते हैं और देखिए ये वाला टूल जो है, तो इस पर हमें शार्पनिंग जो बढ़ाना है उसे बस बढ़ाना है बस, और सेव कर लेना है और कुछ नहीं करना। शार्पनिंग बढ़ाने से ये होता है जो हमारे ब्रश का टूल है वो नज़र नहीं आता।